जैसे ही हमें कोई तेज आवाज सुनाई देती है तो हम अपनी आंखें क्यों बंद कर लेते हैं। दरअसल पुराने जमाने में इंसान बहुत सेंसिटिव होते थे और तेज आवाज का मतलब या तो हमला या तो पत्थर गिरने का खतरा। हमारी आंखें बहुत सेंसिटिव होती थी और उन्हें सबसे पहले सुरक्षा चाहिए होती थी। जब कोई जोरदार आवाज हमारे कानों तक पहुंचती थी तो 3 से 8 मिलीसेकंड के अंदर दिमाग में एक खास तरीके का न्यूरॉन काम करता था। वो हमारे दिमाग को बताता था कि अपनी आंखें बंद कर लो, यहाँ पर खतरा है, और बस हम आंखें बंद कर लेते हैं।